सारे आखते दे वेख रहे साढ़े सारे ही दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है जी। सब तो सू कुछ दृश्य दिखाते हैं संस्था एशियन क्लब वालों ते नाल नाल वॉइस ऑफ एशियन साढ़े अखबार के वालों असी एक सैमीनार करवाया सी बहुत वड्डा ज्योतिष का पहला महा सैमीनार जिहदे विच 508 लोगों दी कुंडलियां बिल्कुल मुफ्त सीगियां। सो ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਤੁਸੀਂ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਕਰੀਨ ਤੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੈਮੀਨਾਰ। ਸੋ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ਰਾਧ, ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਸ਼ਰਾਧ ਕਾਲ ਆਉਣ 'ਤੇ ਵੀ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਡਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਪੰਜ ਕੋਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਦਮਾਦ ਭਾਂਜੇ ਜਾਂ ਭੈਣ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਉਂਦਾ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੂਜਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਭੋਜਨ ਕਰਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਸ਼ਰਾਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿੱਤਰ ਅਤੇ ਦੇਵਤਾ ਅੰਨ ਗ੍ਰਹਿਣ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਐਸਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸ਼ਰਾਧ ਕਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹੋਏ ਮਹਿਮਾਨ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਮਹਿਮਾਨ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਨਾ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਸ਼ਰਾਧ ਦੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਫਲ ਨਸ਼ਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸ਼ਰਾਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀਨ ਅੰਗ ਵਾਲਾ, ਪਤਿਤ, ਕੁਸ਼ਟ ਰੋਗੀ, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਵਰਾਣ ਯੁਕਤ, ਫਿਰ ਉਕਸ ਜਾਤੀ ਵਾਲਾ, ਨਾਸਤਿਕ ਅਤੇ ਮੁਰਗਾ, ਸੂਅਰ, ਕੁੱਤਾ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਦੂਰ ਤੋਂ ਹੀ ਹਟਾ ਦੇਣ ਦੇ ਯੋਗ ਮੰਨੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਫਿਰ ਵਿਭਤ, ਅਪਵਿੱਤਰ, ਨਗਨ, ਫਿਰ ਮਤ, ਤੂਰਤ, ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਲੇਡੀ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪੀਰੀਅਡਸ ਆਏ ਹੋਣ, ਨੀਲਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਕਸ਼ਾਏ ਵਸਤਰ ਧਾਰਨ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਪਖੰਡੀ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਰਾਧ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਹਟਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਪੀਰੀਅਡਸ ਵਾਲੀ ਲੇਡੀ ਜਾਂ ਚੰਡਾਲ ਜਾਂ ਸੂਵਰ ਸ਼ਰਾਧ ਦੇ ਅੰਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਪਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਉਹ ਅੰਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਸ਼ਰਾਧ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਵਿਅਰਥ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਅੰਨ ਪ੍ਰੇਤ ਹੀ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਧਾਨ, ਤਿਲ, ਗੇਹੂੰ, ਮੂੰਗ, ਫਿਰ ਸਾਵਾਂ, ਸਰੋਂ ਦਾ ਤੇਲ, ਤਿੰਨੀ ਦਾ ਚਾਵਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਕੰਗਣੀ ਆਦਿ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਤ੍ਰਿਪਤ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਅੰਬ, ਆਮਲਾ, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬੇਲ, ਅਨਾਰ, ਬਿਜੋਰ, ਪੁਰਾਣਾ ਆਮਲਾ, ਫਿਰ ਖੀਰ, ਖਾਲਸਾ, ਨਾਰੰਗੀ, ਖਜੂਰ, ਅੰਗੂਰ, ਨੀਲ ਕੈਂਥ, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਪਰਵਲ, ਚਿਰੌਂਜੀ, ਬੇਰ, ਜੰਗਲੀ ਬੇਰ ਤੇ ਇੰਦਰ ਜੌਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਰਾਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਯੋਗ 'ਚ ਲਿਆ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਜੌਂ, ਕੰਗਣੀ, ਮੂੰਗ, ਗੇਹੂੰ, ਧਾਨ, ਤਿਲ, ਫਿਰ ਮਟਰ, ਕਚਨਾਰ ਤੇ ਸਰੋਂ, ਇਹਦਾ ਸ਼ਰਾਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਰਾਜ ਮਾਸ਼, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮਸਰ, ਅਰਹਰ, ਗਾਜਰ, ਫਿਰ ਕੁੰਬੜ, ਗੋਲ ਲੋਕੀ, ਬੈਂਗਣ, ਸ਼ਲਗਮ, ਹਿੰਗ, ਪਿਆਜ, ਲਸਣ, ਕਾਲਾ ਨਮਕ, ਫਿਰ ਕਾਲਾ ਜੀਰਾ, ਸਿੰਗਾੜਾ, ਜਾਮਨ, ਪਿਪਲੀ, ਸੁਪਾਰੀ, ਕੁਲਥਾਂ, ਫਿਰ ਕੈਥ, ਮਹੂਆ, ਅਲਸੀ, ਪੀਲੀ ਸਰੋਂ, ਚਨੇ ਦੇ ਦਾਲ, ਇਹ ਸ਼ਰਾਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਮਨਾਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਸ਼ਰਾਧ ਭੂਮੀ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਰਵਤਰ ਤਿਲਾਂ ਨੂੰ ਬਿਖੇਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਚਾਰੋਂ ਪਾਸੇ। ਸੋ ਤਿਲਾਂ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਅਸੁਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਕ੍ਰਾਂਤ ਭੂਮੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸ਼ੁੱਧ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਰਾਧ ਤਿਲਾਂ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਕ੍ਰੋਧ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਹਰੀਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਕਸ਼ਸ ਅਤੇ ਪਿਸ਼ਾਚ ਉਹਨੂੰ ਲੁਪਤ ਕਰ ਦਿੰਦੇ, ਉਹਦਾ ਫਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣ ਦਿੰਦੇ। ਸ਼ਰਾਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਅਗਨੀ ਨੂੰ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਭੋਗ ਅਰਪਿਤ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਅਗਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਵਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਪਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਨਿਮਿਤ ਪਿੰਡ ਦਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਬ੍ਰਹਮ ਰਾਕਸ਼ਸ ਦੂਸ਼ਿਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਫਿਰ ਸੋਨੇ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਤਾਂਬੇ ਦੇ ਪਾਤਰ ਪਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਪਾਤਰ ਕਹੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸ਼ਰਾਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਂਦੀ ਦੀ ਚਰਚਾ ਅਤੇ ਦਰਸ਼ਨ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੁੰਨਿਆਦਾਇਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਚਾਂਦੀ ਦਾ ਕੋਲ ਹੋਣਾ, ਦਰਸ਼ਨ ਜਾਂ ਦਾਨ ਰਾਕਸ਼ਸਾਂ ਦਾ ਵਿਨਾਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਅਤੇ ਪਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਤ੍ਰਿਪਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਸਾਰੀ ਡਿਟੇਲ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਅਖਬਾਰ ਵਾਇਸ ਆਫ ਏਸ਼ੀਆ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਿਰਫ 130 ਰੁਪਇਆ ਸਾਲ ਦਾ ਭੇਜ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਅਖਬਾਰ ਨੂੰ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਮੰਗਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਘਰ ਬੈਠੇ ਬਿਠਾਏ। ਪਿਆਰੇ ਦਰਸ਼ਕੋ, ਸਾਡੀ ਸੰਸਥਾ ਅਖਿਲ ਭਾਰਤੀ ਸਰਸਵਤੀ ਜੋਤਿਸ਼ ਮੰਚ ਜਿਹਦੇ ਅਸੀਂ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ 26, 27, 28 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜੁਲਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਰਮਸ਼ਾਲਾ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਿਖੇ ਇੱਕ ਜੋਤਿਸ਼ ਦਾ ਮਹਾਂ ਸੰਮੇਲਨ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਜੋਤਿਸ਼ੀ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਇਸ ਸੰਮੇਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਇਹਦੀ ਫੀਸ ਸਿਰਫ 1500 ਰੁਪਏ ਹੈ। ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਵੀ ਨਾਲ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਜਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜੋਤਿਸ਼ ਪ੍ਰੇਮੀ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਕੈਂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਾਡੀ ਅਖਿਲ ਭਾਰਤੀ ਸਰਸਵਤੀ ਜੋਤਿਸ਼ ਮੰਚ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਸਿਰਫ 100 ਰੁਪਇਆ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਾਲਾਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਰੋਜ਼ ਸਵੇਰੇ ਖਾਲੀ ਪੇਟ 3-4 ਸੇਬ ਖਾ ਕੇ ਉੱਤੋਂ ਪਾਈਆ ਦੁੱਧ ਪੀਣ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰੀਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਸਤ ਪੁਸ਼ਟ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਗ 1 ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਲਗਾਤਾਰ ਕਰੋ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਯੌਨ ਸੰਬੰਧੀ ਵਿਕਾਰ ਹੈਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਨਸ਼ਟ ਹੋ ਕੇ ਚਿਹਰੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚਮਕ ਝਲਕਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਸਾਡੀ ਬਿਮਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੋ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ, ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ।
ऐसी हालत में सानू टेवा जरूर दिखाना चाहिए क्योंकि सानू पता लग जाता है कि केड़े ग्रह के कारण जड़ा है केड़ी बीमारी आ रही है ते छोटिया छोटिया जड़िया बूटिया के नाल भी तुसी बहुत ज्यादा लाभ ले सकते हो। ते जे तुसी पूछना चाहो तो तुसी टाइम लेके नाम नोट करा के साडे कोल आके अपने उन्हां माड़े ग्रहों के बारे पूछ सकते हो जिहड़े तुहानू रोग दे रहे हैं ते उहदे बारे सुझाव ले सकते हो कि किद्दां तुहाडे रोग उन्हां ग्रहों के दान पुन खुद करके जल्दी। प्यारे दर्शकों घर दे विच खिड़कियां दी गल करदे आं, ये दरवाजे सामने ही होनी चाहिए ताकि चुंबकीय चक्कर पूरे हो सकन ते पॉजिटिव जिहड़ी है एनर्जी जिहड़ी है ओही तुहानू थानू मिल सके ते नैगेटिव एनर्जी खत्म हो सके। इहदे नाल घर दे विच सुख दे विच वाधा हो जांदा है। बहुत सारे लोगों के घर दे विच वास्तु दोष हुंदा है, टॉयलेट गलत जगह ते बनी है, मंदिर गलत जगह ते बनिया, रसोई गलत जगह ते बनी है, इस हिसाब दे नाल घर दे विच टनान जिहड़ी है किथे रखनी है उत्थे नहीं है, टैंकी किथे है उत्थे नहीं है, टॉयलेट पिट जिथे नहीं होना चाहिए उत्थे है। यही कारण है कि लोग बहुत बीमार रहते हैं। जे थोड़े घर का वास्तु भी खराब है तो तुसी जा साडा पर्सनल विजिट करवा सकते हो या साडे को नक्शा लिया के उन्हें चेक करवा के बिना तोड़े भन्ने अपने घर का वास्तु निश्चित रूप से बहुत वधिया बना सकते हो। पर प्यारे दर्शको आम तो पहला टाइम जरूर ले लियो। प्यारे दर्शको साडी संस्था अखिल भारतीय सरस्वती ज्योतिष मंच जिदे असीं लुधियाना दे चेयरमैन हैगे आ उहदे वल्लों जिहड़ा है 26, 27, 28 तरीक नूं जिहड़ा जुलाई दे विच धर्मशाला हिमाचल प्रदेश विखे एक ज्योतिष दा महासम्मेलन करवाया जा रहा है। सो जिहड़े भी ज्योतिषी पूरे पंजाब चो इस सम्मेलन दे विच पार्टिसिपेट करना चाहते हैं इहदी फीस सिर्फ 1500 रुपए है, वो सानू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या उहनां दीआं फैमिलीज भी नाल जा सकदीआं या जिन्ने भी ज्योतिष प्रेमी ने वह भी इस कैंप दे विच नाल साडे जा सकते हैं। सो जिहड़े लोग साडी अखिल भारतीय सरस्वती ज्योतिष मंच दे मैंबर बनना चाहते हैं सिर्फ 100 रुपया मैंबरशिप हैगी है सालाना, वह भी सानू संपर्क कर सकते हैं। सो जिदा कल असीं गल कर रहे सीगे रुद्राक्ष की कहानी तुहानू सुना रहे सीगे, जदों बेताल राजे नूं सारी कहानी कह के बहुत दुखी होया तां उस तों बाद उह यमराज दे कोल चले गया। इस चरित्र नूं देख के राजे नूं बहुत ही ज्यादा हैरानी होई ते उह आप रुद्राक्ष लैण दे लई उत्थों चल पिया। इस शिव पुराण दे विच रुद्राक्ष दे बारे लिखिया होया 9वें खंड दे विच ते 12वें अध्याय दे विच। सो ब्रह्मा जी ने कहा कि हे नारद हुण मैं तैनूं एक होर इतिहास दसदा जिहदे विच रुद्राक्ष की महिमा का वर्णन हैगा। इस आख्यान नूं सुन के शिवजी दे चरणां दे प्रति जिहड़ा है तुहानूं होर ज़्यादा प्यार महसूस होएगा। सो पुराने काल दे विच जिहड़ा कश्मीर दे विच मद्रसेन नामक राजा राज करदा सीगा, उहदा जिहड़ा सुधर्म नामक पुत्र बहुत ज़्यादा बलवान बुद्धिमान ते जिहड़ा शिवजी दा परम भगत सीगा। राजा मद्रसेन दे मंत्री दे पुत्र दा नाम तारक सीगा, उह वी बहुत ज़्यादा शीलवान ते विद्वान सीगा। राजे दे पुत्र ते मंत्री दे पुत्र दे विच बहुत ज्यादा दोस्ती सी, दोनों बहुत ही सुंदर सीगे ते नाल नाल विद्या अध्ययन करते सीगे। सो उन्हां ने बिना उपदेश तो ही रुद्राक्ष दी महिमा नूं जान लिया। किदां जान लिया देखियो साडा कल दा एपीसोड। फिलहाल यह सारी डिटेल तुसी साडे अखबार वॉइस ऑफ एशियंस दे विच भी पढ़ सकते हो, सिर्फ 130 रुपए का साल का चंदा भेज के घर बैठे बिठाए डाक राही तुसी इहनूं मंगवा सकते हो। रुद्राक्ष भगवान शिव जी की शक्ति का आशीर्वाद है। रुद्राक्ष पाउण दे नाल जिथे तुहाडा बीपी ठीक हुंदा है ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਸੈਂਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸਰੀਰ ਦੀ ਸਾਰੀ ਫਾਲਤੂ ਗਰਮੀ ਜਿਹੜੀ ਰੁਦਰਾਕਸ਼ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰੁਦਰਾਕਸ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆਪਣੇ ਲਗਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਰਾਸ਼ੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ। ਰੁਦਰਾਕਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਸੈਂਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਰੁਦਰਾਕਸ਼ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਯਾਦ ਰੱਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਦਦ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਰੁਦਰਾਕਸ਼ ਨੂੰ ਪਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ एक चीज का जरूर ध्यान दो कि जो तुसी कोई भी नशा करते हो या कोई भी तुसी नॉन वेज खाने हो तो रुद्राक्ष तुसी बिल्कुल नहीं पा सकते। इन्हां चीजा का त्याग करना पेगा ता ही थोनू मिल पाएगा भगवान भोले शंकर जी का आशीर्वाद रुद्राक्ष के रूप दे विच। अपना टेवा दिखा के तुसी सानू भी पुछ सकते हो कि थोड़े केड़ा रुद्राक्ष पवेगा। असी साडे एक हफ्ते के सारे प्रोग्राम्स दे विच जिन्ने भी टोटके नुक्ते वास्तु रुद्राक्ष रत्ना बारे जानकारी ते ज्योतिष ते जिन्ने भी असी टॉपिक्स दसते हैं सारे दे बारे जानकारी तुसी साडे हफ्तावार अखबार वॉइस ऑफ एशियंस दे विच हासिल कर सकते हो। जे तुसी इहनूं घर बैठे बिठाए मंगवाना चाहते हो तो सिर्फ 130 रुपए साल दे भेज के तुसी 52 इशूज तुहाडे कोल घरे डाक राही पहुंच जाणगे, जिहदे नाल जिथे तुसी बहुत ज्यादा ज्योतिष की जानकारी भी हासिल कर सकते हो
उथे बहुत ज्यादा लाभ भी उठा सकते हो। सो देर ना करो दर्शको। मेरा पढ़ाई विच बिल्कुल भी मन नहीं लगता सी, ते मैं सुखमिंदर जी को लाई तो मैं काफी बेनिफिट होया। उन्होंने मैं एक रुद्राक्ष माला दी जिस जाप करना सी फेर शाम, ते मैं जाप करन ना काफी इफेक्ट होया, ते मेरा पढ़ाई च भी मन लगन लग पिया, ते मैं काफी अच्छे रिजल्ट मिले सुखमिंदर जी को ला। सुखमिंदर जी का प्रोग्राम रोज देख रहा है वा और मैं अच्छा लग रहा है, तो उन्होंने दिते गए सुझाव जीवन च बहुत काम आते हैं, तो अच्छा मैं उन्होंने तो पहला मतलब मैनू मिले है, तो उन्होंने कार्यक्रम भी अच्छा है। मुझे पढ़ाई में थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही थी और मैंने इसके बारे में सुखमिंदर जी से पूछा और उन्होंने मुझे कुछ उपाय बताए जो मुझे बहुत फिट बैठे। मैं कुछ समय तो अपने बिजनेस बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है सर, जिसके कारण हेतु मैंने किसी ने सजेशन की थी कि सुखमिंदर जी का नाम मैंने दिता गया, मैं इन्हों को गया, इन्होंने मैं मेरे काम के हेतु कुछ योजे उपाय दसे जिन्होंने नाल मैं अज बहुत ज़्यादा बेनीफिट मिल रहा है। मैं इस कारण सुखमिंदर जी का तह दिलों शुक्रगुजार हाँ जिन्होंने मैं ये तरक्की का राह। हाथों की शक्ति को जगाने के लिए तुम मंत्र जरा नोट करो, ओम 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 मन आरोग्य शक्ति जाग रहे जाग रहे। बोलते हुए तुम हथेलियां को आपस में रगड़ो, शरीर के जिस भी हिस्से के परेशानी हो रही है उत्थे हथेलियां को रखो। रोज तुम दिन के तीन चार बारी करो, थोड़ा और शरीर का हिस्सा ठीक होना शुरू हो जाएगा। तुम्हें थोड़ी जन्म तरीक समा स्थान कुछ भी नहीं पता, बिल्कुल घबराओ ना। ज्योतिष के छोटे छोटे टोटके करके भी तुम अपनी समस्या का हल हर हाल च कर सकते हो, लेकिन बहुत जरूरी है कि उन्हें पहला टाइम ले लो, इसलिए फोन चको साडा नंबर कमाओ, तो उस तो बाद टाइम लेके आओ, भगवान थोड़ी समस्या जरूर हल करेंगे। सो असी मूंगे की गल जिदा गल की सी, मंदाग्नि यानी कि भुख ना लगन दे विच भी मूंगे की पसम गुलाब जल दे नाल देने ते लाभ होंदा है। शरीर की कमजोरी दे विच इहदी पसम लाभदायक होंदी है। मिर्गी हड़दे दे रोग ते गैस्ट्रिक ट्रबल दे विच इहदी पसम दुध दे नाल लैण ते रोग जड़ तों खत्म हो जांदे आ। पन्ने के बारे गल करते हैं, जिन्हों बुद्ध का रतन कहा जाता है यानी कि इहदा स्वामी बुद्ध हैगा, एकदम शुद्ध पन्ने का मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। सो हर तरह के पन्ने का मुल जिहड़ा हैगा शुद्ध प्रकृतिक मानिक ते हीरे तों ज़्यादा हो जाता है। प्रसिद्ध रतन विशेषज्ञ पिलनी ने पन्ने के बारे लिखा कि यदि चमक जिहड़ी है सूरज के प्रकाश छां ते मोमबत्ती की कमजोर रोशनी के विच भी नष्ट नहीं होंदी, यानी कि पन्ने की चमक जिहड़ी बहुत निराली होंदी है। जे किसी व्यक्ति दी अखां किसी वस्तु नूं देखते देखते थकियां होन तो पन्ने नाल उह ताज़ियां हो जांदियां ने। इह कोमल ते नरम रतन मन्निया जांदा है। वख-वख भाषावां दे विच पन्ने दे वख-वख नाम ने, संस्कृत दे विच मरकत, गुरुत्मत, फिर हरिनमणि, फिर पाची, गुरुडंकित, सोपरनी, उर्दू फारसी दे विच जमरूद, ते हिंदी दे विच जिहड़ा पन्ने नूं असीं पन्ना ते अंग्रेजी दे विच एमराल्ड कहिंदे आ। यह लगभग 4000 साल पहला तो ही लोगों के लोकप्रिय सीगा। सो रोम साम्राज्य दे विच जिहड़ा है किलियो ट्रैप ते सिकंदर महान दे समय तो यह मिस्र दीयां खानां दे विच बहुत ज़्यादा मात्रा च पाया जांदा सीगा। यह पारदर्शक या पारभाषक फिर दो रंगां दा हरा ते नीला हरा इदां दा पाया जांदा है। अजकल सब तो ज़्यादा शुद्ध ते श्रेष्ठ पन्ना कोलंबिया दीयां खानां दे विच पाया जांदा है। दूजे दर्जे दे पन्ने रूस के यूराल पर्वत ते ब्राजील दे विच मिलते हैं। इस तों अलावा मिसर, नॉर्वे, भारत, इटली, आस्ट्रेलिया ते अफ्रीका ते आस्ट्रिया दे विच भी पन्ने मिलते हैं। इतिहास दे विच गल करदे हां, पन्ने का इतिहास बहुत ज़्यादा पुराना है, लगभग 4-4.5 हज़ार साल पुराना। सो रतन विशेषज्ञ ते इतिहासकारां दे मुताबिक पुराने समय दे विच पन्ने दीयां खानां ज़्यादातर मिसर दे उपरली हिस्से दे विच स्थित सीगियां। इह खानां लाल सागर दे पैरलल जिहड़ा है पश्चिमी किनारे दे उत्ते स्थित पर्वत श्रृंखलावां दे विच सीगियां। सो इस सारी डिटेल तुसीं साडे अखबार वॉइस ऑफ एशिया दे विच भी पढ़ सकदे हो। रत्नां दे विच बहुत ज़्यादा शक्ति हुंदी है। ਇਹ ਰਤਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਸਾਡੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਦੂਰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਸਾਡਾ ਪਰਸਨਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੁੰਡਲੀਆਂ ਦੇਖੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 95% ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਾਂ ਤਾਂ ਗਲਤ ਰਤਨ ਪਾਏ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਨਕਲੀ ਪਾਏ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਉਹ ਪਾਏ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਰਤਨ ਪਹਿਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਦੀ ਕਦੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੇ। ਰਤਨ ਸੂਰਜ ਦੀਆਂ ਕਿਰਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਸਰੀਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੇ ਆ ਤੇ ਇੱਕ ਚਮਤਕਾਰੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਰਤਨ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਕੁੰਡਲੀ ਜ਼ਰੂਰ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਜੈਸਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਰਤਨ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਉੱਪਰ ਰਤਨ ਦੀ ਸਿੱਧ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਅੰਗੂਠੀ ਸਿਰਫ 700 ਰੁਪਏ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਪਾ ਕੇ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਰੂਪ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸਕਦੇ।
अज का राशिफल जी मेष राशि वाले अचानक धन लाभ हो सकता है, वृष राशि वाले खर्चे ज्यादा वधन के कारण चिंता हो सकती है, मिथुन राशि वाले की विआह की गलबात सिरे चल सकती है, कर्क राशि वाले दूर दुराडे की लंबी यात्रा से जा सकते हैं, सिंह राशि वाले अज का दिन जरा कारोबारी दिशावां वधिया रहनगियां, कन्या राशि वाले पत्नी नाल झगड़ा हो सकता है, तुला राशि वाले मां का आशीर्वाद लैके जाओगे तो कोर्ट कचहरी जेतु हो सकते हो, वृश्चिक राशि वाले बॉस के नाल तकरार हो सकता है, धनु राशि वाले मान सम्मान बनया रहेगा, मकर राशि वाले अज का दिन जरा बहुत दूर दुराडे की लंबी यात्रा से जा सकते हो, कुंभ राशि वाले विदेश नाल संबंधित मसले उलझ सकते हैं, तो मीन राशि वाले जरा है अज का दिन कोई नवा अभ्यास थानू दे सकता है। सो ये सारी जानकारी वॉइस ऑफ एशियंस दे विच ही पढ़ सकते हो। जान तो पहला कहांगे सब तो वड्डा तोहफा मां दा, जदों भी घरों जांदे हो मां दे चरण छू के जाओ, पिता जी दा आशीर्वाद लैके जाओ, गुरु जना ए दस्से हो रस्ते ते चलो, झूठ ना बोलो, गालां ना कड्डो, किसी दा माड़ा ना करो, तकदीर बहुत वधिया हो जाऊगी, तियां नूं कुखां च ना मारियो, हर घर दे बाहर इक रुख जरूर लगा दियो, नशियां तों परहेज करियो, देखो थोड़े सारे सितारे किन्ने वधिया हुंदे आ। कल फिर मिलदे आ, कल तक लई नमस्कार। हुण तुसीं सानूं रोजाना देख सकते हो फास्ट वे फिल्मी ते सवेरे 7:55, शामी 8:15 ते प्रोग्राम तारे आखदे ने विच।